दोस्तों ये आदमी प्रतिदिन लकड़ी से कमाल कमाल के चित्र बहुत ही रियलिस्टिक तरीके से बनाकर तैयार कर देता है, जिसे देख के इसके सारे दोस्त हैरान रह जाते हैं। लेकिन दोस्तों आज ये आदमी अपने दोस्त को हैरान करने वाला होता है, क्योंकि आज वो लड़का अपने घर पर आराम कर रहा होता है। इसी बात का फायदा उठाकर ये आदमी अपने दुकान पर अपने स्किल का प्रयोग करते हुए लकड़ी काटने वाली मशीन से लड़के को डराने के लिए अपने दुकान पर कुछ ही देर में रियलिस्टिक चित्र को बनाकर तैयार कर देता है, जिसे देखकर आप भी हैरान हो जाओगे। लेकिन गाइस वो देखने से पहले अगर आप भी बजरंग बली के सच्चे भक्त हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और साथ ही कमेंट में जय बजरंग बली लिख देना। लेकिन गाइस ये आदमी कुछ ही देर में शेर के चित्र को बनाकर तैयार कर देता है।